हेलो दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों मेरा नाम है संजय कुमार और बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटीक कंप्यूटर स्टोर के एक नए एपिसोड में। तो आज एक फिर से नया पीसी बिल्ड का वीडियो लेके हाजिर हूँ मैं आपके लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बिल्ड करने वाले एक बहुत ही शानदार यहाँ पे बजट गेमिंग पीसी जो कि है एमडी राइजन की तरफ से। आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं उसकी कॉस्ट है 70,000 रुपये, 70,000 का बहुत ही शानदार यहाँ पे हम एक सीपीयू बिल्ड करेंगे। तो मेरे एक कस्टमर जो भोपाल में रहते हैं उन्होंने मेरे कुछ वीडियोस देखे थे और मुझसे कांटेक्ट किया था कि उनको भी एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना है, लेकिन उनका बजट 70,000 रुपये है और यहाँ पे उनको अल्ट्रा गेमिंग के लिए, हाई एंड गेमिंग के लिए पीसी बनाना है। तो दोस्तों आज जो हमने पीसी बनाया है वो बहुत ही बजट गेमिंग पीसी है। सारे के सारे जो कंपोनेंट हमने बजट कंपोनेंट इस्तेमाल किए, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस एक हाई एंड गेमिंग पीसी की तरह होगी। आप चाहे तो इस पीसी का इस्तेमाल एडिटिंग के लिए भी कर सकते हैं, रेंडरिंग के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए एकदम परफेक्ट ये रहेगा। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि हमने कौन कौन से कंपोनेंट इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या है, फीचर्स क्या है, कॉस्ट क्या है। इसके बाद में हम इस पीसी को असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट इस बिल्ड का वो है एक प्रोसेसर सीपीयू। तो जो सीपीयू हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया हुआ है एमडी की तरफ से आने वाला R5-3600 एमडी का राजन 5-3600 हमने यहाँ पे सीपीयू इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत शानदार एक बढ़िया गेमिंग प्रोसेसर रहता है एमडी की तरफ से। यहाँ पे जो हमने सीपीयू इस्तेमाल किया है वो 6 और 12 थ्रेड्स में आता है। इसकी जो बेसिक फ्रिक्वेंसी है वो 3.60 गीगाहर्ट्ज रहती है एंड अप टू फ्रिक्वेंसी 4.20 गीगाहर्ट्ज रहती है एंड 35 MB कैश मेमोरी के साथ में, 35 MB कैश मेमोरी के साथ में ये आता है। तो बहुत बढ़िया शानदार यहाँ पे हमने सीपीयू इस्तेमाल किया है। गेमिंग चैंपियन प्रोसेसर हमने इस्तेमाल किया है एमडी की तरफ से। तो यहाँ पे जो सीपीयू हमने इस्तेमाल किया, आप इसे ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। इसको आप 4.20 गीगाहर्ट्ज तक ओवरक्लॉक करके यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो सीपीयू हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट अभी 18,000 रुपये, 18,000 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट इस बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B450M BH3H। ये वाला बोर्ड हमने इस्तेमाल किया है जो कि एक एंटी लेवल का B450 चिपसेट का मदरबोर्ड रहता है। एक ये बजट गेमिंग मदरबोर्ड रहता है B450 चिपसेट का। अगर आप बड़े मदरबोर्ड इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं तो आप ये वाले बोर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि सीपीयू के साथ में बहुत बढ़िया परफॉर्म करते हैं। तो अगर आप इस मदरबोर्ड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं। हमने इस बोर्ड पे वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो यहाँ पे जो बोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 8,500 रुपये, 8,500 में अभी आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है कॉर्सर की तरफ से आने वाली 3000 मेगाहर्ट्ज की 8+8 में 16 GB, 8+8 में 16 GB, 3000 मेगाहर्ट्ज की रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। हमेशा की तरह हमने इसमें 8+8 के कॉम्बिनेशन में रैम इस्तेमाल की है। तो मैंने पहले भी कहा है कि जब भी आप रैम इस्तेमाल करते हैं तो हमेशा 8+8 के कॉम्बिनेशन में उसे इस्तेमाल करें। 8+8 के कॉम्बिनेशन में हमारा सिस्टम बहुत ही बढ़िया परफॉर्म करता है। तो यहाँ पे जो रैम हमने इस्तेमाल की है उसकी कॉस्ट है 7,000 रुपये, 7,000 में अभी रैम आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है एक SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है WD की तरफ से आने वाली 240 GB की 240 GB की M2 SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों मैंने पहले भी कहा कि जब भी आप पीसी बनाते हैं, सिस्टम बनाते हैं तो SSD का इस्तेमाल जरूर करें। SSD लगाने से हमारा सिस्टम बूस्टअप हो जाता है, काफ़ी अच्छी स्पीड हमें मिलती है गेमिंग और एडिटिंग में। जब आप सिस्टम में SSD लगाते हैं तो गेम खेलते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे FPS इसमें मिलते हैं। तो यहाँ पे जो SSD हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में अभी आपको ये मिल जाती है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हमेशा की तरह सीक्रेट की तरफ से आने वाली बल्कूड़ा ग्रीन 1000 GB की 1 TB की हार्ड डिस्क हमने इस्तेमाल की है, जो कि 7,200 RPM की है। तो मैंने पहले भी कहा कि जब भी आप हार्ड डिस्क चूज़ करते हैं तो हमेशा 7,200 RPM वाली हार्ड डिस्क खरीदें, 5,400 RPM वाली हार्ड डिस्क ना खरीदें। 7,200 RPM वाली जो हार्ड डिस्क रहती है उनकी स्पीड फास्ट रहती है। तो यहाँ पे जो हार्ड डिस्क हमने इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में अभी आपको ये मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है एक सीपीयू कूलर। तो जो सीपीयू कूलर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है कूलर मास्टर की तरफ से आने वाला हाइपर 212, एक रेड LED सीपीयू कूलर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है। दोस्तों यहाँ पर कस्टमर को स्टॉक कूलर इस्तेमाल नहीं करना था तो उन्होंने ये वाला कूलर चूज़ किया, जो कि बहुत ही शानदार रहता है। इसका जो हीट सिंक रहता है बहुत ही बड़ा रहता है, तो काफ़ी कूलिंग ये करता है। तो यहाँ पर जो कूलर हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 3,100 रुपये, 3,100 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक पावर सप्लाई SMP। तो जो SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है कूलर मास्टर की तरफ से आने वाला 550 वोट का, 550 वोट का ये वाला SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, जो कि बढ़िया है, सफिशिएंट है, शानदार रहेगा। इस बिल्ड के लिए काफ़ी रहेगा, सारे पार्ट्स के पावर को हैंडल आराम से कर लेगा। तो यहाँ पे जो SMP हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 4,000 रुपये, 4,000 में अभी आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है कैबिनेट गेमिंग केस। तो यहाँ पे जो केस हमने इस्तेमाल किया वो है एरोकूल की तरफ से आने वाला साइलोन एक RGB केस इस्तेमाल किया है, जो कि साइड से ट्रांसपेरेंट रहता है, साइड में इसमें टेम्पर्ड ग्लास रहता है, आगे इसमें एक स्ट्रिप रहती है जो कि RGB रहती है और कई सारे इसमें RGB के मोड्स रहते हैं।
तो बहुत बढ़िया शानदार यहाँ पे हमने एक बजट गेमिंग केस इस्तेमाल किया है एरो कूल की तरफ से। तो यहाँ पे जो केस हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 3,300 रुपये। 3300 में अभी आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है इस बिल्ड का वो एक ग्राफिक्स कार्ड जीपी। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है जोटेक की तरफ से आने वाला 1666 GB DDR5 मेमोरी वाला ये ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, जो कि बहुत बढ़िया है, सफिशिएंट रहता है गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए। यहाँ पे जो हमने ग्राफिक्स कार्ड इस्तेमाल किया ये अल्ट्रा गेमिंग के लिए, हाई एंड गेमिंग के लिए, 4K गेमिंग के लिए, यहाँ तक कि 4K एडिटिंग भी आराम से ये करा देता है। तो यहाँ पे जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 18,500 रुपये। 18,500 में अभी आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों हमने देख लिया कि हमने कौन कौन से कंपोनेंट इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनके टेक्निकल डिटेल्स क्या, फीचर्स क्या है, कॉस्ट क्या है। तो आइए अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं और देखते हैं कि असेंबल करने के बाद ये कैसा दिख रहा है, इसका लुक कैसा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसके बाद हम इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
believe there is a spy aboard. Should we delay the missile launch on London? What? Spy! There's a spy on board! There he is! Open fire! Agent Blazkowicz? I'm with the Castle Circle. Come with me. Your cover is open. This station is on full security alert. You! Stay where you are! The American! Halt! I found the American! Don't let him escape! Quickly, down here. We have Kreisau agents waiting on the other side. Go ahead and hide. I'll find you. Blazkowicz, get moving! You're going to get caught! What are you waiting for? Jump through here before you're caught! Why are you hiding? There's no time. Go down here. Agents are waiting for you. Come out and fight, American! On your knees! Schnell! Where is he? Where's the American? I don't know what you're talking about. Tell us where he is! I don't know. Wait, no! Was the informant right? Was there an American on the train? Yeah, but the Kreisau Circle got to him first. Thank you. The news that there will be outrage. Yes, buddy. Have to find the American. Take the squad and search the SOMG hub. My squad will continue searching this area. Agent Blazkowicz. I'm Eric Engel. I work with the Kreisau Circle. Listen, we don't have long. There are Nazis standing out through the station. Somehow they know about you. But we can't leave yet. Turns out we've been handed an opportunity. A special operations train carrying experimental weapons is sitting at Platform 1. I hear you're up for a little diversion, so grab some weapons from this table and fall in. Oh, once you're in town you can get more ammo and upgrades at the black market. Route, my friend. Now come. The special operations train won't wait long. Here comes your patrol. Everything is good. And please, check it out. The American is here! Well done! Attack! He's reloading!
suppressing fire! The Americans is here! The American is here! Move on! Move on! Go, go, go! तो दोस्तों जैसे कि आपने देख लिया, यहाँ पे हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया है। असेंबल करने के बाद बहुत शानदार बना, एकदम परफेक्ट ये लुक दे रहा है, बहुत बढ़िया ये लग रहा है। हमने जो स्पीड में कैबिनेट इस्तेमाल किया है वो साइड से ट्रांसपेरेंट रहता है, साइड में इसमें टेम्पर्ड ग्लास रहता है और आगे इसमें एक स्ट्रिप रहती है जो कि RGB रहती है। तो बहुत बढ़िया कैबिनेट लुक दे रहा है। दोस्तों अगर कंपोनेंट की बात करते हैं तो सारे के सारे हमने यहाँ पे बजट कंपोनेंट इस्तेमाल किए हैं, लेकिन इन बजट कंपोनेंट का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही शानदार है। यहाँ पे एक बहुत ही हाई एंड परफॉर्मेंस वाला गेमिंग पीसी हमने बनाया है। भले ही हमने बजट कंपोनेंट यहाँ पे इस्तेमाल किए, लेकिन इसकी जो परफॉर्मेंस होगी वो एक हाई एंड पीसी की तरह ही होगी। CPU भी जो है हमने वो 3600 वाला इस्तेमाल किया है। मदरबोर्ड भी हमने गीगाबाइट का B450M ले लिया है जो कि एक बजट गेमिंग मदरबोर्ड रहता है। रैम अभी हमने 16GB ले ली है। साथ ही हमने ग्राफिक्स कार्ड भी इस पर 6GB DDR5 मेमोरी वाला इस्तेमाल किया है और एक कूलिंग के लिए बहुत ही शानदार यहाँ पे हमने CPU कूलर ले लिया है। तो बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन यहाँ पे बना है जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्म करेगा गेमिंग में और एडिटिंग में। वही अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो एकदम परफेक्ट काम कर रहा है। गेमिंग के लिए हमने इस पीसी को बनाया था, बहुत शानदार तरीके से इस पर गेमिंग हो रही है। हमने इस पर कुछ गेम प्ले करके देख लिया है तो काफ़ी अच्छे FPS हमें इस पर मिल रहे हैं। वहीं आप चाहें तो इस पीसी का इस्तेमाल एडिटिंग के लिए भी कर सकते हैं, वीडियो एडिटिंग के लिए, रेंडरिंग के लिए, या फिर अगर आप यूट्यूब के वीडियोस बनाते हैं, ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, या फिर अगर आप वेडिंग वीडियोग्राफी करते हैं तो इस पीसी का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्म करेगा इन सब कामों के लिए। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किए उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट है और पूरे CPU की कॉस्ट कितनी है। तो जो प्रोसेसर जो CPU हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 18,000 रुपये, 18,000 में अभी आपको मिल जाता है। जो मदरबोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट 8,500 रुपये, 8,500 में बोर्ड आपको मिल जाता है। जो रैम हमने इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट 7,000 रुपये, 7,000 में रैम आपको मिल जाती है। जो SSD हमने ली उसकी कॉस्ट 3,500 रुपये, 3,500 में SSD आपको मिल जाती है। जो हार्ड डिस्क हमने ली उसकी कॉस्ट 3,500 रुपये, 3,500 में हार्ड डिस्क आपको मिल जाती है। जो पावर सप्लाई हमने लिया उसकी कॉस्ट 4,000 रुपये, 4,000 में SMP आपको मिल जाता है। जो गेमिंग केस हमने लिया उसकी कॉस्ट 3,300 रुपीज़, 3,300 में केस आपको मिल जाता है। जो CPU कूलर हमने लिया उसकी कॉस्ट 3,100 रुपये, 3,100 में कूलर आपको मिल जाता है। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने लिया उसकी कॉस्ट 18,500 रुपये, 18,500 में ये ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल जाता है। तो पूरा जो CPU बन के कम्प्लीट हुआ है वो 70,000 रुपये में, 20,000 में यहाँ पे हमने बहुत ही शानदार परफेक्ट झमाझम धांसू गेमिंग पीसी, अल्ट्रा गेमिंग पीसी, 4K गेमिंग पीसी, हाई एंड गेमिंग पीसी बनाया है। साथ ही बहुत शानदार ये रहेगा एडिटिंग के लिए और वीडियो एडिटिंग के लिए भी। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप कोई कंप्यूटर परचेस करना चाहते हैं, या फिर अगर आप ये वाला पीसी परचेस करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर आप विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं जो कि लोकेटेड है लालघाटी स्क्वायर भोपाल पर। और अगर आप भोपाल में नहीं रहते, भोपाल से बाहर रहते हैं तो हमसे कांटेक्ट करके या फिर हमारी वेबसाइट पर जाकर किसी भी तरह के पीसी का ऑर्डर हमें दे सकते हैं जो हम आपके घर पे भेज देंगे 7 दिनों के भीतर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो अब इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, या इसी तरह के वीडियोस और भी देखना चाहते हैं पीसी बिल्ड के बारे में, कंप्यूटर के बारे में, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।